Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. तो स्वागत है आपका हमारे चैनल लाइफ हेल्थ में। दोस्तों आज हम जिस समस्या के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है हिचकी। दोस्तों हमें हिचकी आने के कई कारण हो सकते हैं और अगर आपको लगातार हिचकी आ रही है तो ये एक तरह की बीमारी भी हो सकती है। दोस्तों हम आमतौर पर जब आपको हिचकी आती है तब आप उसे रोकने के लिए कई उपाय जैसे पानी पीना या कुछ चूसना अपनाते होंगे, लेकिन अगर इसके बाद भी आपकी हिचकी नहीं रुक रही है तो हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिसे करने से आपको हिचकी में की प्रॉब्लम छूमंतर हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का ध्यान दिला देता हूँ कि हिचकी आने के पीछे का कोई ठोस कारण अभी तक चिकित्सा विज्ञान को नहीं मिल पाया है, लेकिन उसका होना और फिर गायब हो जाना नॉर्मली हमारे डायफ्राम की मसल्स के अचानक सिकुड़ने की स्थिति को माना जाता है। तो अब मैं आपको कुछ उपाय बताने जा रहा हूँ जो आपको हिचकी आने पर करने चाहिए। उनमें से कुछ उपाय ये हैं। बर्फ़ का ठंडा किया हुआ दूध, इसको आप हल्के हल्के सिप करके पिएंगे तो आपको हिचकी में काफ़ी आराम पहुंचाएगा। दोस्तों अगर आपको बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही हो तो आप कुछ देर के लिए अपनी हिचकी से ध्यान हटाकर किसी और काम में लगा लें। कई सारे व्यक्तियों में ये देखा गया है कि ऐसा करने से उनकी हिचकियाँ कुछ समय बाद ही खुद ब खुद रुक जाती हैं। तीसरा उपाय है चीनी। हिचकी आने पर आप 1 चम्मच चीनी का सेवन करें, इससे आपको थोड़ी देर में हिचकी आनी बंद हो जाएगी। चौथा, उल्टी गिनती। कुछ विशेषज्ञों के अनुसार अगर किसी इंसान को हिचकी आ रही हो तो उस इंसान को डराने या उससे उल्टी गिनती कराने पर भी हिचकी आना बंद हो जाता है। कुछ अजीब सी बात है लेकिन ये भी काम करती है। नींबू और शहद। दोस्तों हिचकी आने पर 1 चम्मच नींबू का ताज़ा रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर चाटने से भी आपको हिचकी में काफ़ी आराम मिल जाता है। नमक का पानी। थोड़े से पानी में नमक मिलाकर अगर आप उस पानी को 1-2 घूंट पी लें तो आपको हिचकी में कुछ हद तक ये तरीका भी आराम पहुंचा सकता है। तो दोस्तों ये तो थे कुछ ऐसे उपाय जो आपको हिचकी आने पर आजमाने से काफ़ी हद तक आराम पहुंचा देंगे। लेकिन अगर आपको इस सब के बाद भी हिचकी की प्रॉब्लम हो रही हो तो आप अपनी बिना देर किए अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि किसी भी प्रकार की समस्या में आपके डॉक्टर की सलाह अमूल्य होती है और उसका कोई दूसरा विकल्प भी नहीं हो सकता। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और आप अपनी किसी भी समस्या के बारे में कोई भी जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।